हेलो फ्रेंड्स, ये है सेनेगा पेंटागन। ये एक होम्योपैथी मेडिसिन है जो कि क्रॉनिक रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इरिटेशन, persistent ड्राई कफ, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, ये सब बीमारी के लिए एक बहुत ही अच्छी दवाई है। ये सेनेगा पेंटागन रेंज का मेडिसिन है। अब इसका कॉम्पोजिशन क्या है? इसका कॉम्पोजिशन है सेनेगा मदर 125 मिलीग्राम, एंटीम सल्फोरम 3x 25 मिलीग्राम, हिपास सल्फर 3x 25 मिलीग्राम, नैप्थेलिनम 3x 25 मिलीग्राम, स्टेनम आर्डिटम 3x 25 मिलीग्राम और लैक्टोज। ये डॉक्टर विल्मर स्वेब कंपनी का मेडिसिन है। डॉक्टर विल्मर स्वेब इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। इसका प्राइस है 160 रुपीज़। अब दिखाते हो इसका अंदर एक जो लीफलेट है, इसमें सब कुछ लिखा हुआ है। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, ये क्रॉनिक रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इरिटेशन, परसिस्टेंट ड्राई कफ, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, ये बीमारी का इंडिकेशन है। अब ये कौन कौन सा दवाई लिखा हुआ है सेनेगा, एंटीम सल्फोरम, हिपास सल्फर, नैप्थेलिन। इस दवाई के बारे में भी डिटेल्स लिखा हुआ है। इसका डोज 1 टैबलेट 3 टाइम्स ए डे और बच्चा लोग को उसका डोज का आधा देना है। अब देखते हैं ये टैबलेट दवाई तो कैसे आते हैं। ये है सेनेगा पेंटागन टैबलेट्स। ऐसे पेंटागन रेंज में और भी दवाई आते हैं, आप देख सकते हैं। पेंटागन की हेडिंग में और कौन कौन दवाई आते हैं। एकोनाइट पेंटागन कॉमन कोल्ड के लिए, एस्कुलस पेंटागन पाइल्स और वेरिकोस वेन के लिए, एग्नस कैस्टर पेंटागन ये मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ के लिए,
बारबरिस पेंटागन गाउट एंड किडनी स्टोन के लिए, कार्डवास मेरी पेंटागन क्रॉनिक लिवर डिजीज के लिए, क्रेटिकास पेंटागन हार्ट के प्रॉब्लम के लिए, ग्राफाइटिस पेंटागन एक्जिमा के लिए, ग्रेंडेलिया पेंटागन ब्रोंकियल एस्मा एलर्जिक ब्रोंकाइटिस के लिए, हीपा सल्फर पेंटागन एक्नी पिंपल्स के लिए, लिलियम टिक पेंटागन ल्यूकोरिया या वाइट डिस्चार्ज के लिए, मैग्नीशियम पेंटागन ये भी पेनफुल मेंस्ट्रुएशन के लिए, मिलीफोलियम पेंटागन एक्सेसिव यूटेराइन ब्लीडिंग के लिए, सेवल पेंटागन प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के लिए, सेनेगा पेंटागन क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के लिए, साइलिशियर पेंटागन स्ट्रेच मार्क के लिए, विस्कम पेंटागन हाई ब्लड प्रेशर के लिए। ऐसी होम्योपैथी बहुत सारी और भी दवाई है। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।